सेवन ज्वर, उदर रोग, कासा, प्रतिशाय, रोग प्रतिरोधक क्षमता आदि में फायदेमंद है। आयुर्वेद में तुलसी के पूरे पौधे का इस्तेमाल स्वास्थ्य के लिए लाभदायक बताया गया है। त्रिकारा पंच तुलसी ड्रॉप्स में न सिर्फ 5 प्रकार की तुलसी के पत्तों का इस्तेमाल किया गया है, बल्कि संपूर्ण पौधे के अर्क का उपयोग किया गया है, जिसकी कुछ बूंदों का रोजाना उपयोग करके तुलसी के फायदे प्राप्त किए जा सकते हैं। पानी या चाय के साथ मिलाकर दिन में 2 बार इसका सेवन करें। इसकी गुणवत्ता को लंबे समय तक बनाए रखने के लिए कांच की बोतल में पैक किया गया है।